कॉफ का प्रॉब्लम अभी घर घर में है दोस्तों। किसी भी घर में देखिएगा, किसी को सर्दी, जुखाम, ड्राई कॉफ, नॉर्मल कॉफ, रात में सोने का टाइम में कॉफ मतलब खोखी होता है, कॉफ नहीं निकलता है। तो ये जो सिचुएशन है ये इस टाइम में ज़्यादातर दिखाई देता है, और ठंड महीने में तो और ज़्यादा ही दिखाई देता है ये। तो अगर ये सबको अगर अलग अलग सा देखें तो ये इसका अलग अलग ट्रीटमेंट होता है। या अगर सर्दी हो गया तो उसके लिए सेट्रिजिन वगैरह, लिवोसेट्रिजिन हो गया, जुकाम के लिए सिनारेस्ट वगैरह और दूसरे टाइप का पैरासीटामोल, उसके बाद उसके साथ फिनालेफेरिन, हाइड्रोकोलाइटिस सब चाहिए होता है। अगर कॉफ है अंदर में तो उसको निकालने के लिए फिर आपको निकालने वाला कॉफ सिरप चाहिए, या फिर ड्राई कॉफ है तो उसके लिए अलग कॉफ सिरप चाहिए। तो लेकिन दोस्तों आज मैं जिस कॉफ सिरप लेके बात कर रहा हूँ, ये एक कॉफ सिरप आपको बहुत सारा काम में आपको फ़ायदा देने वाला है। क्योंकि ये जो कॉफ सिरप है ये टोटल ऑर्गेनिक है, इसमें कोई केमिकल नहीं है, बच्चे से लेके बूढ़ो सब कोई खा सकता है। और इसमें आपका खाली ड्राई कॉफ, नॉर्मल कॉफ या फिर सर्दी या फिर आपका जुकाम सिर्फ नहीं, सब चीज़ में ये पर्टिकुलरली काम करता है। और ये एमबी ड्रग सब बनाया हुआ है, बहुत बढ़िया एक कंपनी है, ठीक है, माया एंड बेकार बोल के, ये फार्मास्यूटिकल कंपनी। 75 रुपीज़ इसका MRP है, और इसका ब्रांड नेम है आपका हनी कॉफ बोल के, ठीक है। ये कॉफ सिरप है, तो ये एक ऐसा कॉफ सिरप है जो कि हर चीज़ में आपको काम में आता है। तो चलिए दोस्तों आज ये लेके आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो स्वागत करने से पहले स्वागत है मेरा इस DRTV चैनल में। तो दोस्तों ये जो कॉफ सिरप है ये टोटली आपका ऑर्गेनिक है। ऑर्गेनिक यानी कि आपका आयुर्वेदिक से बनाया हुआ है, इसमें कोई केमिकल नहीं है। तो इसमें साइड इफ़ेक्ट का जो मतलब एक डर रहता है कि साइड इफ़ेक्ट कैसा हो ना हो, तो उसका बहुत सारा झमेला नहीं रहता है इसमें। तो इस तरीके का ये आपका कॉफ सिरप है। तो ये टोटली ऑर्गेनिक होने के कारण से साइड इफेक्ट इसका नहीं है बोलने से भी चलेगा। लेकिन कभी कभार ये ऑर्गेनिक चीज़ में भी साइड इफेक्ट हो जाता है। अगर नॉर्मल आपको कुछ भी आपको अगर नॉर्मल टाइप का साइड इफेक्ट होगा, इसमें मैक्सिमम या फिर डेंजरस टाइप का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। अगर नॉर्मली आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है, खुजली वगैरह, उल्टी वगैरह, या फिर दर्द होना, सर में दर्द या पेट में दर्द, इस तरीके का नॉर्मली अगर आपको कुछ हो रहा है तो आप इसे अवॉइड कर सकते हो। और नेचुरली आपका आयुर्वेदिक प्रोडक्ट में उतना सारा आपका साइड इफेक्ट नहीं होता है, और इसका जो एक्सपायर डेट होता है वो भी आपका 3 साल का मिनिमम ही होता है, तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। अगर छोटे बच्चों को खाना है तो एक चम्मच करके आपको दिन में 3 टाइम ले सकते हो। अगर बड़ा जो बुजुर्ग आदमी है उनको अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो 2 टीस्पून करके आप दिन में 2 टाइम आप ले सकते हो, या फिर मैक्सिमम 3 टाइम्स भी आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसको खाने से पहले इतना याद रखिएगा, इसको खाने का 10-15 मिनट आगे और खाने का 10-15 मिनट बाद तक कुछ पानी या फिर लिक्विड टाइप का इसे कुछ भी ना ले तो सबसे बेहतर है, ठीक है। जो आपका जो इसोफेगस होता है, जो हम लोग का गले का जो नाली होता है, जहाँ पे सांस लेते हैं हम लोग, जो सांस नाली होता है, तो इस एरिया में ये थोड़ा चिपक के बैठेगा तो अच्छा ही होता है। क्योंकि वहाँ पे भी कभी कभार जो श्लेष्मा होता है, जो कॉफ वगैरह, वो चिपक के बैठा हुआ रहता है, तो उसमें भी अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो नॉर्मल अगर सिम्टम्स है तो आप इसको अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। 75 इसका MRP है, और मेडिसिन शॉप में आपको मिल जाएगा, आयुर्वेदिक मेडिसिन शॉप में भी आपको इसको मिल जाएगा, हनी कॉफ बोल के, ठीक है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। साइड इफेक्ट जिसे मैंने बोला कि इतना साइड इफेक्ट इसमें नहीं है, तो उसके लिए कोई टेंशन नहीं है, नॉर्मली आप इसे ले सकते हो, ठीक है। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हो रहा है तो फिर आपको डॉक्टर दिखाना पड़ेगा, उसके लिए एंटीबायोटिक वगैरह होता है वो भी आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। जो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करता है उसी हिसाब से चलना पड़ेगा। नहीं तो आप नॉर्मली आप आयुर्वेदिक का ये हनी कॉफ आप यूज़ कर सकते हो, चाहे बच्चा हो या फिर बूढ़ा हो, किसी भी सिचुएशन में। मतलब अगर सर्दी हो रहा है, जुकाम हो रहा है, या फिर ड्राई कॉफ, नॉर्मल कॉफ, इस सब में ये आपका ड्राई कॉफ में भी काम करता है। अगर आपका सीने में, अगर आपका लंग्स में या फिर आसपास का फुसफुस के आसपास में अगर आपका कॉफ जमा हुआ है तो उसको भी निकालने में ये सहायता करता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको आज का टॉपिक अच्छा लगे। अच्छा लगने से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल बटन प्रेस कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग DRTV फ्रेंड्स। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।